नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर रावत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल कृष्णा डेयरी फार्म में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक सेकंड लैक्टेशन की भैंस की जोटी की वीडियो लेके आया हूं। ये जोटी लगभग 5-6 दिन की ब्याई हुई है और इसके नीचे 15-16 लीटर दूध तैयार है। बहुत ही ज़्यादा, बहुत बड़ा अड्डर कह सकते हैं आप। आगे से लेके पीछे तक का अड्डर है और बहुत ही ज़बरदस्त अड्डर पे नसें हैं आगे से पीछे तक ही दोस्तों। और जो इसके थनों का गैप है, बहुत बढ़िया थनों का गैप है इसका। एक एक ब्लैक थनों का गैप है, देखो इसका बिल्कुल आगे से लेकर बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अड्डर है। सींग की क्वालिटी मैं आपको दिखाता हूँ। सींग राउंड जरूर है लेकिन इतना छोटा सींग नहीं है, थोड़ा सा खुला सींग है। नीचे मेल काफ है, बढ़िया ऊंचाई लंबाई का करड़ा है। और जो ये जोटी है ये लगभग आज 5-6 दिन की हो गई है और इसमें 15-16 लीटर दूध मौके पे तैयार है। आप 2 टाइम मिल्किंग करके भी इसको ले सकते हैं। लेकिन जो अड्डर का साइज़ है दोस्तों, वो देखने को विरला ही मिलेगा आपको, इतना अड्डर। ये देखिए, और जो अड्डर पे नसें हैं मैं दिखाता हूँ आपको। बहुत ही बढ़िया सारे अड्डर पे आगे से पीछे तक उभरी हुई नसें हैं इसके अड्डर पे, ये देखिए। और जो थनों का गैप है अगले से अगले थने का और पिछले से पिछले का, बहुत ही एक्स्ट्रा इसका डिस्टेंस है थनों का आपस में, अगले से अगले का और पिछले का पिछले का। ये देखिए दोस्तों, बढ़िया हाइट की, एक्स्ट्रा हाइट नहीं कह सकते लेकिन मीडियम हाइट की बढ़िया जोटी है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो इसका अड्डर है, जो इसकी ल्योटी का साइज़ है बहुत ज़्यादा है। ल्योटी में इसके पीछे भी आप नसें देख सकते हैं उभरी हुई। ये देखिए दोस्तों, खोल के दिखा भाई इसको, हम आपको चला के दिखाते हैं। बड़ी जोटी है, ये देखिए। 5-6 दिन की ब्याई में इतना अड्डर है। जब ये लगभग मैला मूल्य से साफ़ हो जाएगी, 20-25 दिन की ब्याई हो जाएगी, अपने पीक पे आ जाएगी दूध पे, 22-23 लीटर दूध तैयार कर देगी। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त अड्डर है जोटी का। जब ये अपने पीक पे होगी तो अड्डर का साइज़ इससे लगभग डबल होगा। बहुत ही सफाई की जोटी है, दूध की, मिल्क लाइन की, जिसे आप कह सकते हैं बहुत ही बढ़िया मिल्क लाइन की जोटी है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, मेरा पता गांव फ्रांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट कैथल में है। कैथल से 3 किलोमीटर आगे गांव फ्रांसवाड़ा है। और मेरा मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर 98 136 60 408 है। मेरा व्हाट्सएप नंबर 98 136 60 408 है। और आप 91 41 4 टाइम 0 34 नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, कुछ भी पशुओं के बारे में जानकारी लेनी हो, देनी हो। तो धन्यवाद दोस्तों आप सभी का।